दोस्तों आज के वीडियो में हम जॉन कीट्स की एक बहुत ही फेमस पोएम ओड टू अ नाइटिंगेल के बारे में स्टडी करेंगे। यह 8 स्टांजा का एक लॉन्ग नैरेटिव पोएम है जिसे मैं लाइन बाय लाइन एक्सप्लेन करने की पूरी कोशिश करूंगा। दोस्तों पोएम स्टार्ट करने के पहले हम इसके टाइटल को समझने की कोशिश करते हैं। ओड का मतलब होता है किसी की प्रेज करना एंड यहाँ नाइटिंगेल का मतलब है बुलबुल। आपने नाइटिंगेल बर्ड तो जरूर देखा होगा, यह पोएम उसी पर बेस्ड है। यह नाइटिंगेल के सॉन्ग को प्रेज करने का काम करता है। माई हार्ट एक्स एंड अ ड्रोसी नमनेस पेन्स। नाइटिंगेल के ब्यूटीफुल सॉन्ग को सुनने के बाद मेरे हार्ट में पेन क्रिएट हो रहा है। यह किसी दुख के कारण नहीं है, यह हैप्पीनेस के कारण है और मेरे सेंसेस भी ब्लॉक हो चुके हैं। ऐसा लग रहा है मैंने हेमलॉक को ड्रिंक कर लिया है। दोस्तों अगर आपको पता होगा तो हेमलॉक एक पॉइजन होता है जिसकी हेल्प से सोक्रेट्स को डेथ पेनल्टी दिया गया था और एम्प्टीड सम डल ओपिएट टू द ड्रेन्स। 1 मिनट के पहले ही मुझे ओपियम ड्रग भी दिया गया था जिसके बाद में लेथ नाम के एक रिवर में डूब गया। मैंने खुद को खो दिया है। यहाँ लेथ ग्रीक मिथोलॉजी का एक रिवर है। यहाँ के वाटर ने मुझे सब कुछ भुला दिया है, मुझे कुछ भी याद नहीं है। इस वाटर में डूबने के कारण मैं सब कुछ भूल चुका हूँ, मुझे कुछ भी याद नहीं है। टीज नॉट थ्रू एनवी ऑफ दाई हैप्पी लॉट बट बीइंग टू हैप्पी इन थिन हैप्पीनेस। मैं नाइटिंगेल के ब्यूटीफुल सॉन्ग को सुनकर नाइटिंगेल से बिल्कुल भी जेलस फील नहीं कर रहा हूँ। या तो मुझे काफ़ी ज़्यादा हैप्पीनेस बता रहा है, हैप्पीनेस फील करवा रहा है, बट इस हैप्पीनेस के कारण ही मुझे फिजिकली पेन भी फील हो रहा है। लाइक हेमलॉक, मुझे ऐसा लग रहा है नाइटिंगेल के सॉन्ग ने मेरे माइंड को पूरी तरह से ब्लॉक कर दिया है और मैं कुछ भी सोच या समझ नहीं पा रहा हूँ। दैट दाउ लाइट विंग्ड ड्राइड ऑफ द ट्रीज। दोस्तों यहाँ ड्राइड ग्रीक मिथोलॉजी की एक गॉडेस है जो ट्रीज पर रहती है। कीट्स कहते हैं इस सॉन्ग को सुनने के बाद मुझे ऐसा लग रहा है मेरे हल्के हल्के पंख उग गए हैं और मैं किसी ब्यूटीफुल प्लेस पर बैठा हुआ हूँ। ऑफ बीचेन ग्रीन एंड शेडोज नंबरलेस सिंगेस्ट ऑफ समर इन फुल थ्रोटेड ईज। समर टाइम में मैं बिना हेजिटेशन के यह कह सकता हूँ मैं एक ऐसे प्लेस पर हूँ जहाँ सब कुछ हरा है। यहाँ ग्रीन लीव्स भी हैं और इनके जो शेडोज क्रिएट हो रहे वो नंबरलेस है, इन्हें मैं काउंट नहीं कर सकता हूँ। मैं यहाँ बहुत ज़्यादा खुश हूँ। ओ फॉर अ ड्राउट ऑफ विंटेज दैट हैथ बीन। यहाँ विंटेज का मतलब है ओल्ड एंड अमेजिंग वाइन। हाँ दोस्तों यहाँ विंटेज एक शराब है। नाइटिंगेल के सॉन्ग का मेरे माइंड पर कुछ ऐसा इफेक्ट हुआ है, ऐसा लग रहा है मैंने कोई ठंडा शराब पी लिया है और मैं धरती की गहराइयों में कोल्ड हो रहा हूँ, मैच्योर फील कर रहा हूँ। टेस्टिंग ऑफ फ्लोरा एंड द कंट्री ग्रीन। यहाँ फ्लोरा फ्लावर गॉडेस को रिप्रेजेंट करता है। मैं ग्रामीण क्षेत्र में हूँ और यहाँ की हरियाली को देखकर मैं काफ़ी ज़्यादा खुश हूँ। मैं इन्हें डांस करते हुए गाना गाते हुए सुनता हूँ। यहाँ सन भी बर्न कर रहा है बट हैप्पी है। ओ फॉर अ ब्रेकर फुल ऑफ द वार्म साउथ। यहाँ साउथ यूरोपियन कंट्रीज को रिप्रेजेंट करता है। एंड हिपोक्रीन का मतलब है ग्रीक मैथोलॉजी का एक मैजिकल वाइन। नाइटिंगेल के सॉन्ग के कारण पोएट के माइंड पर ऐसा लग रहा है इस मैजिकल वाइन का इफेक्ट हो रहा है। वे बहुत ही ज़्यादा हैप्पीनेस फील कर रहे हैं एंड उनकी जो लाइफ है उसमें लग रहा है होली रेनफॉल हो रहा है। विथ बीडेड बबल्स विंकिंग एट द ब्रीम एंड पर्पल स्ट्रेंड माउथ। जब मैं इस वाइन को ड्रिंक करता हूँ तो मेरा माउथ पर्पल कलर का हो जाता है, साथ ही इसमें बबल्स लाइक बुलबुले भी उठ रहे हैं जो मोती जैसे दिखते हैं। ये ऐसा लगता है मेरी ओर देख के आंखें झपकाते हैं। दैट आई माइट ड्रिंक एंड लिव द वर्ल्ड अनसीन एंड विथ द फीड अवे इनटू द फॉरेस्ट डीम। मुझे ऐसा लगता है
मैं इस मैजिकल वाइन हिपोक्रीन को कंज्यूम कर लूं और मैं इस वर्ड को बिना देखे ही छोड़ दूं। मुझे इस दुनिया से कोई मतलब नहीं है। मैं उस फॉरेस्ट में चला जाना चाहता हूं जो धुंधला है, जिसमें मैं धीरे धीरे करके गायब हो जाऊंगा। फेड फार अवे, डाइजोल्व एंड क्वाइट फॉरगेट व्हाट दाउ अमंग द लीव्स हैज नेवर नोन। मैं वर्ल्ड से ओझल होकर चला जाऊंगा, दूर चला जाऊंगा। मुझे कुछ भी याद नहीं रहेगा, सब लोग मुझे भूल भी जाएंगे। लेकिन ये नेचर, ये लीव्स, इनमें मैं छिप कर भी मुझे खुशी तो मिलेगी, बट ये लीव्स जानेंगे कि मैं इनके साथ हूँ, मैं इनमें ही छिपा हूँ, भले ही दुनिया में मुझे कोई ना जाने। द वियरीनेस, द फीवर एंड द फ्रेट, ये थकान, बेचैनी और चिड़चिड़ाहट, हम लोग इस वर्ल्ड में ऐसे बैठे हैं जैसे कि चारों ओर बस कराह और दर्द की ही आवाज़ें सुनाई पड़ती हैं। सब अपने दुख ही सुनाते हैं, कोई भी सुखी नहीं है। इसलिए मैं इस वर्ल्ड से चला जाना चाहता हूँ, ओझल हो जाना चाहता हूँ। वेयर पालसी सेक्स आर फ्यू सेड लास्ट ग्रे हेयर्स, इस वर्ल्ड में जब लकवा मार देता है तो जो बुढ़ापे की लास्ट स्टेज है वह काफ़ी ज़्यादा दुखदाई होती है। यहाँ युवा भी पीलापन पड़ जाते हैं और बीमारी के कारण वे काफ़ी ज़्यादा पतले हो जाते हैं और फाइनली उनकी डेथ भी हो जाती है। दोस्तों, यहाँ पोएट अपने ब्रदर टॉम के बारे में बताना चाहते हैं, जिनकी डेथ अर्ली एज में ही टीबी के कारण हो गई थी। वेयर बट टू थिंक इज टू बी फुल ऑफ सोरो एंड लीडन आइड डिस्पेयर्स, इस दुनिया में अगर दुख का कारण कुछ है तो वह केवल सोचना है। ये शीशे जैसे भारी होने वाले हमारी आंखें, ये निराशा ही है जो इनकी चमक को छीन लेती है और हमें दुख देने का काम करती है। वेयर ब्यूटी कैन नॉट कीप हर लस्ट्रस आइज और न्यू लव पाइन एट देन बियॉन्ड टुमोरो, यहाँ जो फिजिकल ब्यूटी है वो कुछ टाइम के लिए ही रहने वाली है। टुमोरो, ये वर्ड यहाँ पे आने वाले अपकमिंग टाइम को दिखाता है। हम जो इस वर्ल्ड में एक दूसरे से लव करते हैं वह कुछ टाइम के लिए ही होता है, थोड़े टाइम बाद उसका इफेक्ट नल हो जाता है, इसका कोई वैल्यू नहीं बचता। बट नेचर, इसकी वैल्यू हमेशा रहेगी, भले ही हम रहें या ना रहें। अवे अवे फॉर आई विल फ्लाई टू दी, नॉट चैरियटेड बाई बेकस एंड हिज पार्ट्स। दोस्तों, यहाँ बेकस ग्रीक गॉड ऑफ वाइन है एंड पार्ट्स का मतलब है उनके चैरियट को खींचने वाले लेपर्स। किड्स कहते हैं, मैं तुम्हारे साथ उड़ूंगा, बहुत दूर तक उड़ूंगा। नाइटिंगल, मुझे किसी भी वाइन की नीड नहीं है, मैं तुम्हारे सॉन्ग की हेल्प से ही उड़ सकता हूँ। बट ऑन द व्यूलेस विंग्स ऑफ पोएजी दाउ द डल ब्रेन परप्लेक्सेज एंड रिटार्ड्स, मैं पोइट्री के ना दिखने वाले पंखों की मदद से उड़ूंगा, लेकिन इस आलसी ब्रेन को कौन समझाए, ये हमेशा ही मुझे उलझा देता है, मेरे उड़ने में बाधा डालता है। ऑलरेडी विथ दी टेंडर इज द नाइट एंड हैप्पीली द क्वीन मून इज ऑन हर थ्रोन, मैं तो तुम्हारे साथ पहले से ही उड़ रहा हूँ, यह रात काफ़ी सॉफ्ट है। ऐसा लग रहा है जो मून की क्वीन है वह भी अपने थ्रोन पर बैठी हुई है। क्लस्टर्ड अराउंड बाई ऑल हर स्टेरी फेज बट हेयर देयर इज नो लाइट, हालांकि स्काई तारों से भरा हुआ है, यह काफ़ी ज़्यादा लाइट प्रोड्यूस कर रहा है, बट जहाँ पोएट बैठे हैं वहाँ बिल्कुल भी लाइट नहीं है, यहाँ अंधेरा ही है। सेव वाट फ्रॉम हेवन इज विथ द ब्रिजेज ब्लोन थ्रू वर्डरस ग्लोम्स एंड विंडिंग मौजी वेज, कभी कभार आसमान से हवा के झोंकों के कारण कुछ लाइट आ जाते हैं जो जंगल में पेड़ के पत्तों से टकराने के बाद, उनसे हटने के बाद ये लाइट यहाँ भी आ जाती है जहाँ पोएट बैठे हैं, जिससे पोएट को भी थोड़ा प्रकाश मिल जाता है, थोड़ा अंधकार दूर हो जाता है।